गोदारा ट्रैक्टर वर्कशॉप श्री गंगानगर किर्लोस्कर इंजन मेजर ओवरऑल हो रहा है। ये पीछे 575 डी ट्रैक्टर का ट्रांसमिशन लगाया है। ये मैकेनिक धर्मवीर गोदारा। ये इंजन पड़े हैं किर्लोस्कर के ड्यूज, जेन्युइन ड्यूज। इसके अंदर नोजलों का बड़ा फर्क आया था। ये हेड, ये ड्रम वगैरह वगैरह। ये इंजन फिर एक और, ये इंजन फिर और बड़ा एक। ये क्रेन का इंजन आ गया। यहाँ पे किर्लोस्कर और ऑल टाइप के साइलेंट जनरेटर काम भी किया जाता है। 595 ऑल कंप्लीट वर्किंग। और ये साइलेंट जनरेटर किर्लोस्कर का। इसका भी काम होगा सारा। ये कॉमन्स का जनरेटर है। इंजन में जरूर हल किया है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ, काम अभी चल रहा है। ये किर्लोस्कर का ट्रैक्टर बिका हुआ है।